हेलो दोस्त, आप देख रहे हैं इसकी फार्मा। आपको इसकी फार्मा चैनल में स्वागत है। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। आज हम लोग डाबर का एक चूल्हा है, इसका यूज, साइड इफेक्ट, कैसे प्रयोग करेंगे, कब प्रयोग करेंगे, इसके बारे में पूरी जानकारी मैं दूंगा। इसी वजह से आप मेरा वीडियो शुरू से अंत तक देखें। चलिए, ये डाबर की कंपनी की बनाई गई बेहतरीन दवा आयुर्वेदिक मेडिसिन है। सीतोपलादी चूर्ण है। यहाँ पे लिखा भी है खांसी दी राहत। प्राइस के बारे में बात करते हैं। 104 रुपये में मार्केट में आपको कहीं पे मिल जाएगी, केमिस्ट शॉप या मेडिकल शॉप पर। जो इसके बारे में बात करते हैं, जैसे कि कैसा भी खांसी हो, आपको कफ आ रहा है, बलगम आ रहा है, उसमें भी यूज करेंगे। सूखा खांसी उसमें भी यूज कर सकते हैं। ये इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। यूज करने से पहले आप नजदीकी फार्मासिस्ट या डॉक्टर सलाह जरूर ले लें। आप छोटा बच्चा हो, बड़ा आदमी हो, कोई भी इसे यूज कर सकता है। यूज करने का तरीका देखिए, आप एक डिब्बे में डाबर का हनी ले लीजिएगा। कोई भी मध ले सकते हैं आप हनी। उसमें 1 चम्मच मध और 1 चम्मच ये चूर्ण को मिलाकर अच्छी तरफ से फेंट कर यूज कर सकते हैं। बच्चों को भी सुबह शाम दोपहर दे सकते हैं। साइड इफेक्ट नहीं पाएगा। अगर कुछ साइड इफेक्ट दिखे तो लेना बंद कर दे और आप अपनी नजदीकी डॉक्टर सलाह जरूर ले। बेहतर काम करता है। कैसा भी खांसी हो, बहुत दिन से 2 दिन 3 दिन 4 दिन 5 में इसको यूज करते हैं। ये बेहतरीन इस काम है। चलिए, अंत में मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगी थी, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। अंत में मैं एक बात कहूँगा, मैं मेडिसिन संबंधित, इंजेक्शन संबंधित मैं वीडियो लाता रहता हूँ। इस वजह से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और आपको ऐसी वीडियो मिलती रहेगी। धन्यवाद।